السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان محترم جیسا کہ آپ حضرات بخوبی واقف ہیں کہ ہماری یہ گفتگو جو ہے پانچ عنوانات پر مشتمل ہوتی ہے عقائد مسائل سیرت آداب و سنن اور انوار احمدی کے درس پر تو اس سے قبل جو ہے نا عقائد میں آپ حضرات کے سامنے اللہ کس کو کہتے ہیں یہ بتلایا گیا تھا کہ اللہ جو تمام عالم کا پیدا کرنے والا ہے اور جو اپنی ذات و صفات میں ایکتا ہے پھر اللہ کے انکار کرنے والے کو کافر اس کی تخلیق کے انکار کرنے والے کو دہریہ اور پھر اس کی ذات و صفات میں شریک کرنے والے کو جو ہے مشرک کہتے ہیں اور پھر عالم کس کو کہتے ہیں یہ تفصیلات پیچھے بیان کی جا چکی ہیں اب رہا اللہ رب العزت نتیجہ خلاصہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت ایک ہے نہ اس جیسا کوئی خدا ہے نہ اس جیسی خوبیاں رکھنے والا کوئی کائنات میں موجود ہے اگر ایک کے علاوہ ایک سے زائد خدا کیوں نہیں ہے اگر ہو تو پھر کیا نقصان ہے اس حوالے سے ایک دو باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرتا چلوں کہ ایک سے زائد خدا اگر ہو دو مانیے چار مانیے دس مانیے 360 مانیے جو بھی ہے میں یہاں مثال اب دو کے حساب سے اپن چلتے ہیں اگر ایک سے زائد جو ہے نا دو خدا ہوں تو ہوتا کیا ہے اگر دو خداؤں کو بھی برابر کا پاور حاصل ہو دو خداؤں کو بھی برابر کا پاور حاصل ہوں اور دونوں بھی اپنا پاور یوز کرنا چاہتے ہوں تو نتیجہ کیا ہوگا کائنات میں فساد برپا ہو جائے گا کائنات کا جو نظام پرسکون انداز میں چل رہا ہے وہ ختم ہو جائے گا کیونکہ ہر خدا یہ چاہے گا کہ میں اپنا پاور یوز کروں ایک خدا کہے گا کہ بارش برسے ایک خدا کہے گا کہ سورج نکلے ایک خدا کہے گا کہ سورج مشرق سے نکلے دوسرا خدا کہے گا کہ سورج کیا کرے مغرب سے نکلے اس طرح جب دو خدا برابر اپنا پاور یوز کرے تو پھر جو ہے نا کائنات کا نظام بگڑ جائے گا اور کائنات کا نظام خراب ہو جائے گا اور دنیا کیا ہو جائے گی برباد ہو جائے گی مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے بتلاتا چلوں کسی ملک کا کبھی بھی ایک وزیر اعظم ہوگا دو وزیر اعظم نہیں ہو سکتے ایک ملک میں دونوں وزیر اعظم ہو اور دونوں برابری ان کو برابر پاورس اگر ان کو حاصل ہوں ایسا کبھی دیکھنے میں نہیں آتا اگر دیکھنے میں آ بھی جائے اگر ولو بالفرض مان بھی لیا جائے اگر دونوں وزیر اعظم برابر پاور کے ساتھ اگر کسی ملک پر حکومت کرے تو پھر نظام حکومت کا کیا ہو جائے گا بگڑ جو ہے نا جائے گا حکومت کا نظام بگڑ جائے گا اسی طرح کسی فوج کے دو جنرل یا دو کمانڈر نہیں ہو سکتے جن کو برابر پاورس حاصل ہوں کیونکہ جو ہے نا اگر دو کمانڈر ہوں تو پھر کس کی کمانڈنگ میں فوج کیا کرے گی کام کرے گی فوج کس کے جو ہے نا احکامات کو لے گی کس کی باتوں کو لے گی کس کی جو ہے نا کس کو فالو کرے گی آدھی ادھر آدھی ادھر ہو جائے تو فوج کی قوت کیا ہو جائے گی ٹوٹ جائے گی جب ایک فوج کو
के दो कमांडर बराबर पावर रखने वाले नहीं होते और एक मुल्क के दो वज़ीर आज़म बराबर पावर रखने वाले नहीं हो सकते। जब एक खुदा, जब पूरी दुनिया के अगर दो खुदा हों जो बराबर का पावर रखते हों, तो फिर दुनिया का निज़ाम क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। हर एक अपना पावर यूज़ करने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से नतीजतन दुनिया का निज़ाम फसाद का जो है ना कि हवाले हो जाएगा, बिगड़ जाएगा। जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, लौकाना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफसदता, जो है ना अगर कायनात में अल्लाह के अलावा कई और खुदा हों तो फिर आसमान और ज़मीन बिगड़ जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे, नतीजा दुनिया क्या हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। एक आम मिसाल मैं आपके सामने देखता हूँ, एक मस्जिद की एक कमेटी है, अगर कमेटी के दो अफराद दो हिस्सों में बढ़ जाएँ, एक बोलते हैं कि ये तामीर करो, एक बोलते हैं कि तामीर मत करो, वो मामला वहीं पर झगड़े का शिकार होकर क्या हो जाएगा, रह जाएगा, ना कभी तामीर होगी ना क्या है कोई कभी काम कोई काम होगा। तो इस तरह निज़ाम क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो ये कब की बात है निज़ाम ख़राब होने की, अगर दोनों खुदा हों और दोनों भी अपना पावर यूज़ करने की कोशिश कर रहे हों। नहीं, अगर दोनों खुदा क्या कर रहे हैं, मिलकर अगर दुनिया चलाना चाह रहे हैं, दोनों खुदा मिलकर क्या करना चाह रहे हैं, दुनिया चला चाह, दुनिया के एक हिस्से का काम ये चला रहा है, वो एक हिस्से का काम तू चला ले भाई, हम दोनों मिलकर क्या करेंगे, इत्तेफाक से क्या करेंगे, दुनिया चलाएंगे। जैसा मखलूत हुकूमतें हमारे पास होती है, जो है ना कई दो पार्टियां मिलकर क्या होती हैं, एक हुकूमत क्या करती है, चलाती है। तो तू एक दुनिया का एक निज़ाम चला दे, एक निज़ाम मैं चलाऊँगा, अगर दोनों मिलकर मुआफ़त में क्या करें मालूम है, दुनिया चलाएँ, तो इसका मतलब ये होगा कि एक किसी भी दोनों में से किसी एक खुदा में ये ताकत नहीं है कि वो पूरा मिलकर एक अकेला पूरी दुनिया को क्या कर सके, चला सके, उसमें ताकत नहीं है। तो जो जिस जो है ना एक खुदा का पूरी जो जो खुदा पूरी दुनिया को अकेला नहीं चला सकता वो आजिज़ है, और जो आजिज़ है वो खुदा बनने की सलाहियत नहीं रखता, समझे। उसका हिसाब वैसे ही हो जाएगा जैसे अगर दो, देखिए दो पार्टियां मिलकर हुकूमत कब बनाती हैं, जब इसको भी मेजॉरिटी हासिल ना हो, इसको भी मेजॉरिटी हासिल ना हो, लेकिन वो जो इत्तेफाक होता है वो ज़्यादा दिन नहीं रहता, थोड़े से मामूली से झटकों से क्या हो जाता है, टूट जाता है, हुकूमतें गिर जाती हैं। तो लिहाजा दो खुदा मिलकर अगर दुनिया वलो बिलफर चलाना चाहे तो मतलब यह है कि एक में पूरी दुनिया चलाने की कुव्वत ताकत नहीं है। जब उसमें एक दुनिया पूरी दुनिया चलाने की कुव्वत ताकत नहीं है तो फिर वो कमज़ोर है, और कमज़ोर खुदा कभी भी नहीं हो सकता, ये दूसरी बात होगी। और तीसरी बात जो है ना ये है कि दो खुदा हैं, दोनों में से जो है ना एक क्या कर दिया, पहले के हक़ में विड्रा हो गया, यानी उसकी मुआफ़त कर लिया, उसके हक़ में सरेंडर हो गया, समझिए उसके हक़ में विड्रा हो गया, उसके ताबे हो गया, उसकी मुआफ़ हो गया, तो ताबे होने वाला आजिज़ और कमज़ोर है, और जो आजिज़ वो कमज़ोर है वो खुदा नहीं हो सकता। क्योंकि आदमी सामने वाले से विड्रा उसी वक्त हो सकता है, जैसे हम इलेक्शन में देखते हैं खारिज, जिस आदमी के घर वाले भी उसको वोट नहीं डालते उन क्या करता है, इलेक्शन में ठहर जाता है, बाद में पैसे लेके क्या होता है, विड्रा हो जाता है। ये दुनिया की मिसालें मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ समझने के लिए, वरना खुदा से उसका कोई मुशाबहत मैं बताना नहीं चाह रहा हूँ। तो बहरहाल एक जब सामने वाले दूसरे खुदा के हक़ में विड्रा हो जाता है, या उसके ताबे हो जाता है, या इसकी मुआफ़त इख्तियार कर लेता है, उसके हक़ में सरेंडर हो जाता है, तो सरेंडर होने वाला मुआफ़त करने वाला वो आजिज़ है और कमज़ोर है, और जो आजिज़ है वो कमज़ोर है वो खुदा नहीं हो सकता। तो नतीजा क्या निकला, नतीजा क्या निकला कि अगर एक से ज़ायद अगर खुदा दुनिया में हो तो दुनिया का निज़ाम बिगड़ जाएगा, दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी। और ज़रूरत फिर किस बात की ज़रूरत है, एक ऐसे खुदा की ज़रूरत है जो किसी का ताबे ना हो, और जो ये कुदरत और कुव्वत रखता हो कि पूरी दुनिया को तन्हा और अकेला चला सके, और वो सिर्फ़ एक ज़ात है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, वह हुआ अला कुल्ली शैइन क़दीर, और वो हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, वल्लाहु अला इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, व इलाहुकुम इलाहु वाहिद, तुम्हारा खुदा एक खुदा है, कुल हुवल्लाहु अहद, आप कह दीजिए कि वो अल्लाह एक है। ये उसका अकायद में जो है ना ये खुलासा आपके सामने जो है ना कुछ बताया गया, एक खुदा हो, एक से ज़ायद खुदा होने के नुकसानात क्या हैं, फिर वो क्या हवा उसके हवाले से ये है। अब रहा दूसरी बात, सीरत में जो है ना आप हजरात के सामने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में ये बात बतलाई गई थी कि सरकार के दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब है, और ख़ास दादी, दादियाँ तो छः थी, ख़ास दादी का नाम फ़ातिमा बिनते अम्र है, और फिर आपके पूरी तमाम दादियों से छः दो जस चचा और छः फूफियाँ थी, फिर आपके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला है, और आपकी वालिदा का नाम बीबी आमिना है, और जो है ना आपके नाना का नाम
जो है ना वहब है, नानी का नाम बर्रा है, ये बतलाए गए थे। ये बातें आपको पीछे उसमें बतलाई गई थी ताकि तसलसल को बरकरार रखने के लिए मैं आगे पीछे का तस्किरा कर रहा हूँ। अज़ीज़ान मोहतरम, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हो या वालिदा हो या दादा हो या सरकार का नूर मुबारक, सरकार का नुतफ़ा जिन जिन हजरात से मुंतकिल होता हुआ सरकार के वालिदा तक आया, वो तमाम के तमाम लोग मुवहिद थे, यानी तौहीद परस्त थे, उनमें कभी शिर्क की गंदगी पाई नहीं गई। सरकार के वालिदैन भी मुवहिद, चूँकि सरकार का ज़माना नहीं पाए तो लिहाजा दीन इब्राहिमी पर थे, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर थे, यानी मुवहिद थे, अल्लाह को एक मानने वाले थे, मुशरिक नहीं थे। कभी उन्होंने ना बुत परस्ती की, ना कभी शिर्क किया, ना कभी जो है ना मुशरिकाना आमाल किए। हाँ, बाज़ रिवायतों में ये बात मिलती है कि सरकार ने कहा कि मेरे वालिदैन जहन्नम में हैं, ये अल्फाज इस तरह के रिवायतें मिलती हैं, लेकिन वो रिवायतों में कलाम है और उसमें कई तरह से मुहद्दिसीन ने जो है ना कलाम किया है। और कुरान करीम की आयत में खुद सरकार ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, वतखल्लुबका फिस्साजिदीन, हमने आपको सजदा करने वालों में मुंतखिल फरमाया है, आपके नुतफ़े को, आपके नूर को हम सजदा करने वालों में क्या किए है, हमने मुंतखिल किया है। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये भी फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे, मेरे वालिदैन, जो भी मेरे जिन के जिन जो भी मेरे ख़ानदान के लोग आदम अलैहिस्सलाम तक हैं, उन लोगों को जो है ना जाहिलियत की गंदगियों से दूर रखा है। तो जाहिलियत की गंदगियों में एक ज़िना भी था, दूसरा शिर्क भी था। तो अल्लाह ने सरकार का नूर जहाँ जहाँ मुंतकिल फरमाया, वहाँ वहाँ पाकीज़ा लोग थे, वो तौहीद परस्त थे, उन्होंने शिर्क और कुफ्र कभी भी जो है ना नहीं किया। ख़ास तौर पर आपके वालिदैन से कभी शिर्क का सबूत मिलता नहीं है। बस वो एक रिवायत जो सरकार की है कि जो है ना कि मैंने अपने वालिदैन से क्या किया मालूम है, वालिदैन मेरे दोज़ख में हैं, एक उन दोनों दोज़ख में हैं, एक रिवायत मिलती है, लेकिन वो रिवायत में जो है ना कलाम भी है और उस रिवायत में जो है ना मुहद्दिसीन की तरफ से कुछ एतराज़ात भी हैं। दूसरी रिवायत ये भी मिलती है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वालिदैन को जो है ना मज़ार से उठाया और कलमा पढ़ाया। ये कोई बईद बात भी जो है ना नहीं है, क्योंकि बनी इसराइल का क़िस्सा जो है ना मूसा अलैहि सलाम का क़िस्सा था, कुरान में मौजूद है कि एक भाई को जो है ना कत्ल कर दिया गया, तो कातिल कौन है मालूम नहीं हो रहा था, तो मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह की बताने पर, इरशाद पर जो है ना मूसा अलैहि सलाम ने कहा एक गाय ज़ुबा करो, उसका गोश्त मार दो, तो कातिल उठकर बोल देगा कि मक्तूल उठकर जो है ना बोल देगा कि कातिल कौन है। तो मूसा अलैहि सलाम ने जो है ना के हुक्म पर उन लोगों ने गाय ज़ुबा की और वो जो है ना बछड़े को, उसका मुर्दे को गोश्त मारा, उठकर बोल दिया कि मेरे चचेरे भाइयों ने मुझे क्या किया है, कत्ल किया है। और ईसा अलैहि सलाम ने जो है ना इसका जिक्र कुरान में है, वईद कतल तुम नफ्सम फद्दारअतुम फीहा वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून। और दूसरा क्या है, सरकार ईसा अलैहिस्सलाम का भी यह है ना, वो उहयिल मौता भी इज़्निल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम कई मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से उन्होंने क्या कर दिया था, ज़िंदा कर दिया था। वो तो ईसा अलैहिस्सलाम की बड़ी बात थी। ईसा अलैहिस्सलाम के खासिदीन भी एक मरतबा एक गांव में गए थे जिसको क़रिया अंताकिया कहा जाता है। तो वहाँ पर एक बच्चा जो है ना कई दिनों से मरा पड़ा हुआ था, भरा हुआ था, वो जो है ना कब्र में मदफून हो चुका था। तो उन्होंने हुक्म दिया तो वो बच्चा ज़िंदा हो गया। जब जो है ना वो बच्चा ज़िंदा हो गया और उसने जो है ना वो तमाम खबर के अहवाल वगैरह की जो है ना कुफ्र पर मरने की वजह से जो खबर की हालात हैं वो बयान किया। तो इस तरह कुरान करीम में बहुत से मूसा अलैहिस्सलाम के मुर्दों का जिक्र करने का जिक्र, ईसा अलैहिस्सलाम के मुर्दों को जिंदा करने का जिक्र, फिर ईसा अलैहिस्सलाम के खासिद जो थे मुबल्लिगीन जो गए थे, वो नबी नहीं थे, वो खासिद थे, वो वली थे, उनके जिंदा करने का जिक्र भी मिलता है। अगर सरकार इन हालात के, इन वाकियात के पेश नज़र सरकार ने अपने वालिदैन को दोबारा ज़िंदा किया और कलिमा पढ़ाया, तो ये भी कोई बईद बात जो नहीं है। खैर, ये एक तफसीली बहस है, लेकिन आपको जहन में यह रखना है कि सरकार के वालिदैन हो या दादा हो या सरकार की नस्ल जिनसे चली है, उन लोगों में शिर्क व कुफ्र और जिनाकारी से जो है ना वो लोग, अल्लाह ने उनको पाक जो है ना रखा है। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम, खुलासे गुफ्तगु ये है कि अब जो है ना सरकार के वालिदैन का जिक्र और दादा वगैरह जो भी थे उनके हवाले से, अब जो है ना सरकार के वालिद का निकाह और फिर जो है ना कुछ हालात आपके सामने बयान किए जाएंगे कि जो है ना आपको तो ये बात मालूम है, आप इस बात से वाकिफ़ हैं
कि जमजम का कुआं जो निकला ज़मीन से वो इस्माईल अलैहिस्सलाम के बचपन का वाकिया है। उसमें दो रिवायतें हैं कि इस्माईल अलैहिस्सलाम के पैरों की रगड़ से क्या हो गया, जमजम का कुआं निकला। एक तो इस्माईल अलैहिस्सलाम जब प्यास से तड़प रहे थे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पर मारा तो उससे भी जमजम का कुआं निकला। बहरहाल जमजम का कुआं उस वक्त से जारी था। उस पानी को देख कर एक कबीले जुरहम के लोग, वाकियात तफसीली हैं लेकिन मैं इख्तिसार के साथ आ रहा हूँ कि वाकियात तफसीली हैं, तो उस पानी को देख कर कबीले जुरहम के लोग वहाँ पर जमा हो गए, वहाँ कबीला आबाद हुआ। उसी कबीले की लड़की से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जो है ना शादी हुई, निकाह हुआ। बाद में वो कबीला सरकश हो गया और उन्होंने कुफ्र और शिर्क को जो है ना इख्तियार किया और फसाद बरपा करने लगे। तो अहले अरब ने क्या कर दिया, उस कबीले को क्या कर दिया, वहाँ से भगा दिया। तो जब वो भागने लगे तो भागते भागते उन्होंने जमजम के कुएं को बंद कर दिया, बंद करके ज़मीन के बराबर कर दिया और वहाँ जो है ना बुतों के नाम पर जो जानवर ज़ुबा किए जाते थे उनकी कुर्बानगाह बना दी, कुर्बानी की जगह क्या कर दी जो है ना बना कर दी इस तौर पर जो है ना वो कुर्बानी की जगह बना दी। और वो इस तौर पर जमजम का कुएं का नामो निशान ख़त्म हो गया कि समझ में भी नहीं आ रहा था कि जमजम का कुआं कहाँ है। तो लिहाजा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को जो है ना तीन मरतबा तीन दिन मुसलसल ख्वाब आया जिसमें कहा गया कि इहफिर बर्रा इहफिर ताबा, जो है ना जमजम के कुएं के मुख्तलिफ नाम लेकर बतलाया जा रहा था कि जो है ना ताबा को खोदो, जो है ना बर्रा को खोदो, ये बर्रा या ताबा ये जो है ये जमजम के कुएं के नाम हैं। तो तीन दिन मुसलसल ख्वाब आपको बताया गया और फिर जो है ना आपको निशानदही की गई कि जमजम का कुआं यहाँ है। तो जब आप खोदने के लिए, उस वक्त आपके एक साहिबजादे सबसे बड़े साहिबजादे थे, मैंने जिनका नाम हारिस बतलाया है, तो सबसे बड़े साहिबजादे थे। जब खोदने के लिए आपने कौम के लोगों की मदद तलब की क्योंकि आप काबे के मुतवल्ली थे और काबे के ज़िम्मेदार थे, इंतज़ाम आपके हाथ में थे, तो लिहाजा कौम के लोगों को आपने बुलाया। तो चूँकि वो बुतों की कुर्बानगाह थी तो कौम के लोग डरने लगे वहाँ पर खोदने के लिए, क्योंकि जो है ना वो लोग ये समझे कि हमारे बुतों की कुर्बानगाह को अगर हम खोदेंगे तो बुत नाराज़ हो जाएंगे, कहीं हम पर अजाब ना हो जाए। तो कौम ने साथ देने का इरादा नहीं किया, कौम ने आपको बेयारो मददगार छोड़ दिया। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को उस वक्त बहुत अफराद की कमी महसूस हुई, सिर्फ एक बेटा था, कुआं खोदना था। तो लिहाजा आपने उस वक्त मन्नत मानी अल्लाह से कि अगर मेरे 10 बेटे होंगे तो उनमें से एक को क्या कर दूंगा, भाई अल्लाह के लिए कुर्बान कर दूंगा। चुनाचे बहरहाल बेटे के साथ मिलकर आपने कुआं खोदा, कुआं जारी हो गया। फिर उसके बाद आपने हौज़ बनाए वगैरह बनाए, हुज्जाज के लिए पानी का इंतज़ाम किया वगैरह वगैरह, वो तफसीली वाकियात है। बहरहाल वो एक अरसा गुजर गया। एक अरसा गुजरने के बाद एक मरतबा आप आराम फरमा रहे थे अब्दुल मुत्तलिब, तो आपके ख्वाब में आकर कहने वाले ने कहा औफी बिनदरिक, अपनी मन्नत पूरी करो, मन्नत पूरी करो। चुनाचे मन्नत के हिसाब से कुर्बान जिनको करना था वो हज़रत अब्दुल्ला थे, तो मन्नत पूरी करो, तो मन्नत पूरी करो। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो है ना ख्वाब से बेदार हुए और हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लेकर कुर्बान करने के लिए चलने लगे। तो जो है ना बहनें, चूँकि छः बेटियाँ थी अब्दुल मुत्तलिब, छः फूफियाँ थी, तो बहन ये आप बड़े हसीन और जमील, बड़े खूबसूरत भी थे और सबके चहीते और लाडले भी थे, तो जो है ना सब ने रोआ रोड शुरू कर दिया और कुर्बान करने से रोक दिया अब्दुल मुत्तलिब को। जब रोआ रोड बहुत ज़्यादा बन गई, बढ़ गई और लोगों का जो है ना इसरार बहुत बढ़ गया कि आप कुर्बान ना करें, तो फिर ये एक तय पाया कि ठीक है क्या करना चाहिए। तो एक तय पाया कि जो है ना एक तरफ हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिखा रखा जाए और एक तरफ जो है ना 10 ऊँट क्या कर दिए जाए उनके मुकाबले में रख दिए जाए, क्योंकि उस ज़माने में 10 ऊँटों की आदमी की जान की कीमत 10 ऊँट थे, आदमी की जान की कीमत क्या थे 10 ऊँट थे। तो एक तरफ आपका ना एक नाम रखा गया, एक तरफ क्या किया गया, मतलब 10 ऊँट रखे गए, खुरा निकाला गया तो हज़रत अब्दुल्ला का नाम ही निकला, फिर 10 ऊँट और बढ़ाए गए तो खुरा निकाला गया तो फिर अब्दुल्ला ही का नाम निकला, हज़रत अब्दुल्ला का नाम निकला। इस तरह 100 ऊँट तक जो है ना 90 ऊँट तक आपका नाम निकला। फिर उसके बाद एक तरफ 100 ऊँट रखे गए, एक तरफ हज़रत अब्दुल्ला का नाम रखा गया, तो फिर जो है ना उस वक्त 100 ऊँट जो है ना का नाम निकला, तो आपकी जान के बदले में 100 ऊँट ज़ुबा किए गए। उस वक्त से एक आदमी की कीमत 100 ऊँट करार पाए और इस्लाम ने, शरीयत इस्लामिया ने भी अब्दुल मुत्तलिब के इस मामले को जारी रखा कि इंसानी जान की कीमत 100 ऊँट करार दिए गए, इंसानी जान की कीमत क्या है 100 ऊँट करार दी गए।
ये एक वाकया नहीं बल्कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के कई जो है ना तालीबात थी जिनकी तायीद आगे कुरान और हदीस ने की। चुनांचे आप अपने बेटों को जो है ना ये हुक्म देते थे कि बेटा कभी भी फसाद मत करना, कभी भी जुल्म मत करना, कभी भी जो है ना जीना मत करना, कभी भी शराब मत पीना, कभी भी जो है ना अगर कोई चोरी करे तो उसका हाथ काट देना, कोई जीना करे तो उसको कोड़े मार देना, और ये 100 ऊँट की जो कुर्बानी का मामला है ये तमाम के तमाम आगे चलकर जब सरकार ने ऐलान नबूवत फरमाया कुरान नाज़िल हुई अहादीस में इन्हीं अहकाम को इन्हीं बातों को बरकरार रखा गया। तो आगे चलकर अब्दुल मुत्तलिब की जो है नसीहतें थी वो आगे चलकर कुरानी कुरान और शरीयत के जो है ना अहकाम बन गए। तो बहरहाल ये कुर्बानी का जब वाकिया पेश आया उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का चेहरा नूर मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चमकने लगा। अरब की तमाम औरतों की ये ख्वाहिश थी कि आपसे निकाह करें, अरब की तमाम औरतों की ख्वाहिश थी कि आपसे निकाह करें। तो जब उसके बाद इस वाकिये के बाद हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को अपने बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जो है ना कि निकाह का ख्याल पैदा हुआ तो आपने वहब जो कबीले बनू जुहरा के एक सरदार थे वहब की साहिबजादी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो अपने चचा वुहैब की सरपरस्ती में थी उनकी निगरानी में उनकी तरबियत में थी उनसे निकाह का इरादा हुआ। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो है ना जब हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर निकाह के लिए जाने लगे तो रास्ते में एक औरत से मुलाकात हुई जो तौरात और इंजील और को जानने वाली थी, उसमें सरकार की आमद की जो बशारतें थी उन तमाम की वाकियात की वो जानने वाली थी, उन तफसीलात को जानने वाली थी। उस औरत के नाम के बारे में दो रिवायतें मिलते हैं, बाज़ ने कहा है कि फ़ातिमा उसका नाम बतलाया है, बाज़ लोगों ने उम्मे खिताल उसका नाम बतलाया है। बहरहाल उसने क्या कहा, जा रहे थे तो उसने एक पेशकश की कि देखो मैं 100 ऊँट आपको दूंगी, आप जो है ना चंद दिन मेरे पास खियाम कीजिए, चंद दिन मेरे पास क्या कीजिए खियाम कीजिए। तो वो 100 ऊँट के ज़रिए से हज़रत अब्दुल्ला को अपनी तरफ मायल करने की जो है ना कोशिश की। तो लिहाजा हज़रत अब्दुल्ला ने क्या जवाब दिया देखिए कि जो है हराम कारी करने से मैं मौत को ज़्यादा बेहतर समझता हूँ। तो जो ज़ात हराम कारी से पर मौत को तरजीह देती हो वो ज़ात कुफ्र व शिर्क कैसे कर सकती है। तो लिहाजा बहरहाल आप चले गए बीबी आमिना से जो है ना निकाह आपका निकाह हुआ, बीबी आमिना रज़ी अल्लाह ताला जिनके वालिद का नाम वहब था उनसे आपका निकाह हुआ, और बीबी आमिना के चचा की जो बेटी थी जिनका नाम हाला था, चचा का नाम वुहैब था, तो हाला से जो है ना आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब का ने निकाह फरमाया। तो एक ही महफिल में दादा और पोतरे का निकाह हुआ। तो अब्दुल मुत्तलिब को हाला से जो पैदा हुए वो हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए, और जो है ना सरकार अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बीबी आमिना से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। तो लिहाजा अबू अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह जो है ना रज़ाई भाई भी हैं ये दोनों, इन्होंने एक दाया से दूध पिया है, और दूसरी जो ना हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु चचा हैं, और आप क्या है मालूम है भतीजे हैं। अरब में जो है ना एक से ज़ायद निकाह करने को बुरा नहीं समझा जाता था, और इस्लाम में भी चार तक उसकी इजाज़त है बशर्ते कि आप जो है ना उनके हुकूक़ पूरे तौर पर अदा कर सकते हों, जो है ना जिस्मानी और मानवी हुकूक़ पूरे तौर पर क्या कर सकते हो आप अदा कर सकते हो, नहीं हाथ नहीं हो रहा चार कर लेने में तो शरीयत इसकी इजाज़त जो है ना नहीं देती। आजकल बहुत बोल रहे नौजवाना एक उपाल ने हाथ नहीं हो रहा मगर क्या करते बोलो दो तीन चार की बात कर रहे हैं, ये जो है ना नहारपेट आशिकी बोलते हैं उसको, नहारपेट जो है ना शौकी है, तो ये गलत है। इस्लाम कहता है कि अगर आप इस्तेआत कर सकते हैं कुदरत रखते हैं उनके हुकूक़ अदा करने की तो आपको चार तक जो है ना इजाज़त है, और इस्लाम में जो है ना उम्र की क़ैद नहीं है बल्कि बालिग होने के बाद क्या कर सकते हैं आप निकाह कर सकते हैं, और लड़की छोटी उम्र की हो शौहर बड़ी उम्र का हो लेकिन अगर वो हुकूक़ अदा कर सकता है तो इस्लाम में जो है ना उसकी जो है ना इजाज़त है। तो लिहाजा अब हमारे पास मिजाज जो है ना अलग हो गया कि दूसरी शादी करना हमारे पास एक बहुत बड़ा मायूब यहाँ का माहौल है, यहाँ का जो है ना ये है, तो वो बहुत जो है ना मसला बन गया है वो, और बड़ी उम्र छोटी उम्र का भी बहुत लिहाज रखा जाता है। अगरचे के सामने दूल्हा बड़ा रहा पैसे वाला रहा फुल पैसे वाला रहा तो वह छोटी बड़ी उम्र कुछ भी दही नहीं देखी जाती, नॉर्मल हालात में क्या है उम्र बहुत देखी जाती है, छोटी बड़ी उम्र का बहुत लिहाज रखा जाता है। वरना क्या कर रहे हैं छोटे छोटे ऐसे भी वाकयात हैं बच्चियों को क्या कर दे रहे हैं बूढ़ों को दे दे रहे हैं क्योंकि बैंक बैलेंस अच्छा है माल अच्छा है प्रॉपर्टी अच्छी होगी। तो बहरहाल मैं तो ऐसे भी लोगों को देखा है जो है ना बिल्कुल काले भील की तरह है भिलावे का इसका हाल है, और बच्ची जो है ना चांद की तरह कौड़ी की तरह गोरी है, लोग दोनों को क्या कर दिए मतलब शादी कर दिए, दोनों में कोई भी मुनासबत जो है ना नहीं है, क्यों बच्चे के पास बैंक बैलेंस अच्छा है वेल सेटल्ड है। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम ये निकाह हो गया, निकाह होने के बाद जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
जो है ना वहीं के वालिद गिरामी अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ससुराल में ही 3 दिन रहे। यह अरब का रिवाज था कि जहाँ शादी होती वहीं पर 3 दिन रहा करते थे। तो वहाँ 3 दिन वहीं पर आपने ख़ियाम फरमाया, उसके बाद फिर बीबी आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लेकर वापस जो है ना आ गए। वापस आ गए तो वापस आने के बाद एक तिजारत के सिलसिले में हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुल्क शाम जाना हुआ। तो चूंकि उस ज़माने में तिजारत के लिए जो लोग जाते थे वो काफ़िले की शक्ल में जो है ना जाया करते थे, तो काफ़िले की शक्ल में आप तशरीफ़ ले गए। वापसी में जो है ना मदीने मुनव्वरा के करीब में आपकी तबीयत बिगड़ गई और आप मदीने मुनव्वरा ही में ही रुक गए और काफ़िला वापस आ गया। आकर उसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब से कहा कि अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्या हो गए हैं, बीमार हो गए हैं। लेकिन वहाँ पर आप बीमारी में आपका विसाल भी हो गया, अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल भी हो गया। वहीं पर आप मदीने मुनव्वरा में आप जो है ना मदफून हो गए, वहीं पर आपको सुपुर्द खाक किया गया, वहीं आपके को दफन कर दिया जो है ना गया। बाद में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने बीमारी का सुनकर अपने बड़े बेटे हारिस को जब भेजा तो जो है ना हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल भी हो चुका था, आपकी तदफीन भी क्या हो चुकी थी। इस वाक़िया एक जो है ना जाँ कना इस जो है ना दर्द अलम वाले वाक़े को सुनकर बीबी आमिना ने बड़ी हिम्मत अफजाई का मुजाहरा किया और आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा संभाला, क्योंकि जो है ना उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो 2 महीने की हामिला थी। सरफ़ार दौरान सा उस वक्त जो है ना हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र उस वक्त जो है ना बकौले सही 18 साल की थी और जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त अपनी वालिदे मोहतरमा के पेट में थे और 2 महीने का जो है ना हमल था जिस वक्त वालिद गिरामी का इंतकाल हुआ। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी वालिदा के पेट में पहली मर्तबा जब तशरीफ़ लाए तो वो जो है ना रजब का महीना था, जुमा की शब थी। जब सरकार अपने वालिद मुबारक की से आपका नूर मुंतकिल होकर वालिदा के पेट में आप तशरीफ़ ले गए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अरब के जानवरों को गवाही दी। तो जानवरों ने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं जो दुनिया के लिए अमन हैं और दुनिया के लिए हिदायत का चराग हैं। तो बहरहाल तो जो है ना विरासत में जो है अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विरासत में बीबी आमिना को जो तरका मिला वो उसके बारे में आम जो है ना सीरत निगारों ने ये लिखा है कि एक बांदी थी जिनका नाम बरकाह था और जो है ना लखब उम्मे ऐमन था और 5 जो है ना आला नस्ल के ऊँट थे और एक बकरियों का रेवड़ यानी मंदा मिला था। और ये आपकी विरासत बताते हैं, लेकिन बात सीरत निगारों ने और कुछ ज़्यादा भी किया है। 5 उमदा नस्ल के ऊँटों और बकरियों और बांदी के साथ साथ उन्होंने और 2 गुलामों का भी तस्किरा किया है जिनमें एक का नाम शिकरान और दूसरे का नाम सालेह था। और ये भी जिक्र किया है कि मक्के मुकर्रमा में आपकी एक दुकान थी जहाँ कपड़े बेचे भी जाते थे, सिले भी जाते थे। वो दुकान भी जो है ना विरासत के तौर पर अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला ने छोड़ा है और कुछ नकद रकम भी छोड़ी थी और कुछ तिजारत का सामान भी छोड़ा था। और जिस मकान में बीबी आमिना थी वो भी आपको बतौरे विरासत के तरीके में क्या किया था, मिला था। जो रकम जो थी, जो माल जो तिजारत का था विरासत में आया था, उसको तिजारत में लगाया गया और उससे हासिल होने वाली आमदनी आपकी ज़रूरियात की, बीबी आमिना की ज़रूरियात की तकमील के लिए क्या किया गया, रखा गया। ये आपके वालिद गिरामी की विरासत थी। तो यहाँ तक जो है ना आपके हालात और जो है ना ये वाक़ियात जो है ना बयान किए गए ये सीरत के हवाले से। तो अकीदा और सीरत के हवाले से बात आपके सामने रखी गई। आदाब के हवाले से जो आप हजरात के सामने जो है ना इससे पहले पाकी और सुथराई और नज़ाफ़त के आदाब जो है ना साफ़ सफाई और सुथराई के आदाब बयान किए जा रहे थे, उसी सिलसिले को जारी रखते हुए आगे अर्ज़ किया जाता है कि अगर कोई भी अच्छा काम हो वो सीधे हाथ से करना चाहिए। जैसे खाना खाना हो जो है ना खाना खाना हो या सलाम करना हो या ज़रूरत पड़ने पर हाथ उठाना, सलाम के लिए हाथ उठाना हो तो सीधा हाथ उठाना है, सीधे हाथ से सलाम करना है। और फिर जो है अगर वुज़ू में भी हाथ धोना है तो सबसे पहले सीधा हाथ धोना है। तो सरकार ने फरमाया इब्दाऊ बिल मयामिन के सीधे हाथ से क्या करो, आगाज़ करो। हर अच्छे काम को सीधे हाथ से क्या करना चाहिए, करना। कारोबार आप कर रहे हैं, पैसे देना है सीधे हाथ से दीजिए, कोई चीज़ लेना है तो सीधे हाथ से लीजिए। बहरहाल ये जो है ना सीधे अच्छा काम सीधे हाथ से करना है। और जो नामुनासिब काम है जैसे तहारत लेना है, इस्तिंजा करना है या कोई नाक साफ़ करना है, ये जो ऐसी चीज़ें हैं ये जो है ना बाएं हाथ से क्या करना है ये अंजाम देना, ये आदाब है। लेकिन आज बड़े ज़रा मॉडर्न किस्म के लोग हमारे पास आ गए हैं मुसलमानों में, जो जब दुनियावी तालीम जो है ना आ जाती है, दीनी तालीम से दूरी होती है, तो वो पहले क्या है मालूम, अंग्रेज़ी कल्चर और तहजीब को अपनाने के जो है ना कि दिलदादा भी हो जाते हैं और उसको अपनाने की जो है ना वो कोशिश भी करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि इस्लाम एक दखियानूसी और पुराना मज़हब है। तो लिहाजा आजकल लोगों ने जो है ना ये
फैशन जो है ना, जो बड़े मॉडर्न किस्म के लोग हैं अपने आप को जो तहजीब याफ्ता समझते हैं, वो लोग जो है ना ठहर कर खाना भी जो है ना फैशन समझ गए हैं, बाएं हाथ से खाना भी फैशन समझ गए हैं, और हमारे पास मुसलमानों में बाज़ लोग बाएं हाथ से सलाम करने का भी जो है ना वो रिवाज डाल दिए हैं, बाएं हाथ से भी सलाम कर रहे हैं। लेकिन ये आदाब के ख़िलाफ़ है, सलाम भी सीधे हाथ से करना चाहिए, खाना भी सीधे जो है ना हाथ से खाना चाहिए। तो बहरहाल एक अदब ये हो गया। दूसरा अदब ये है कि अगर जो है ना आप ज़रूरत खाने में जाएं, बैतुल खला में जाएं या तहारत खाने में जाएं, तो चप्पल पहन कर जाएं और सर ढांक कर जाएं। चप्पल पहन कर जाएं, सर ढांक कर जाएं, और बैतुल खला में दाखिल होने से पहले दुआ पढ़ कर जाएं। वो दुआएं जाने की क्या है, आने की क्या है, आगे मैं मसाइल के हवाले से बयान करूँगा। ये सिर्फ तहारत के आदाब में बयान कर रहा हूँ, वो आगे ये आएंगी। तो बहरहाल बैतुल खला में या तहारत खाने में आप जा रहे हैं तो नंगे सर न जाएं, सर ढांक कर जाएं और चप्पल पहन कर जो है ना जाएं। क्योंकि अगर आप बगैर चप्पल पहने के जाएंगे तो वहाँ पेशाब वगैरह अगर आप खून देंगे, नापाक चीज़ खून देंगे, तो नापाक पानी खून देंगे, तो आप जब तक आप नंगे पैर होते आएंगे पूरे जो है ना वो पूरा पानी जब घर में जहाँ जहाँ फिरेंगे वो हिस्सा क्या होता जाएगा, नापाक गंदगी फैलती जो है चली जाएगी, और वो चप्पल जो जूते जो भी हैं उसको बैतुल खला के हद तक छोड़ते वो पहन कर घर में पूरा जो है ना फिरें, समझे, पूरा घर में ना फिरे। तो ये चप्पल पहनकर घर में भी फिरना क्या है, ये भी एक फैशन बन गया है, समझे। तो अगर मजबूरी है तो एक अलग बात है, लेकिन जो है ना चप्पल कोई अच्छी चीज़ नहीं है जिसको लेकर क्या किया जाए, पूरा घर में क्या किया जाए, फिरा जाए। तो बहरहाल तो ये है, तो बैतुल खला में जाते वक्त सर ढांक कर जाएं और चप्पल पहन कर जाएं। और तीसरा जो अदब है वो ये है कि जब भी तहारत के लिए आप बैठें, सख्त ज़मीन का इंतखाब न करें बल्कि नरम ज़मीन का इंतखाब करें, क्योंकि जो है ना आपके पेशाब के छींटे क्या करेंगे, अगर ज़मीन सख्त होगी तो उछलेंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी तहारत के लिए जाते तो नेज़ा या कोई नोकीली चीज़ लेकर जाते थे, तो तहारत से पहले क्या करते थे आप, ज़मीन अगर सख्त होती तो नरम फरमाया करते थे, उसके बाद क्या करते थे, पेशाब फरमाया करते थे। तो तहारत के लिए अगर आप जाएँ, अगर आजकल तो बैतुल खला वगैरह बने हुए, कभी जंगल में गए कहीं जाएँ, तो आप क्या करें मालूम है, सख्त ज़मीन पर जो है ना तहारत से फारिग ना हो, ज़मीन सख्त है तो भी उसको नरम करने की कोशिश करें, या नरम ज़मीन का क्या करें मालूम है, इंतखाब करें। और जो है ना इस अंदाज़ में ना बैठें कि सामने जगह ऊंची हो और आप तहारत के लिए ना बैठें, क्योंकि जब आप पेशाब करेंगे तो सीधा क्या होगा, वो पेशाब आपके पैरों के नीचे से क्या हो जाएगा, आ जाएगा, गफलत से अगर झोंक निकल जाए तो पूरा पेशाब में आप बैठ जाएंगे। और हवा के रुख के ख़िलाफ़ भी ना बैठें कि आप पेशाब कर रहे हो, हवा का रुख हो रहा है, तो फिर आपका पेशाब आप ही के ऊपर आने के चांसेस हैं। और जहाँ तक हो सके पेशाब जो है ना बैठकर करें, खड़े होकर ना करें। कोई मजबूरी है, तकलीफ़ है, तो खड़े होकर करने की इजाज़त भी है, लेकिन खड़े होकर करने में एक इहतमाल ज़रूर होता है कि पेशाब के छींटे आप पर क्या करते हैं, उछलते हैं, और पेशाब लेने के लिए जो पानी आप इस्तेमाल करते हैं उसके छींटे भी आप पर उछलने के कभी इम्कान होते हैं। हमारे पास आमतौर पर पैंट बिशर्ट इतना टाइट सिलाते हैं कि बैठकर तहारत करने जो है ना हमारे पास नहीं आता। तो ऐसे लोग मस्जिदों में क्या करते हैं, ठहर कर पेशाब करते हैं, तो वो पेशाब जो WC जो होता है, वो जो जिस पेशाब जहाँ पर करते हैं वो सख्त होता है, चीनी का बना हुआ होता है, तो पेशाब के छींटे भी उछलते हैं, और फिर वो जब तहारत लेते हैं तो वो तहारत का पानी जो है ना नीचे गिरकर क्या होता है, फिर वो उछलता है इनके ऊपर ही। बस औकात यहाँ तक भी मामला होता है कि पीछे से जाने वाले पर भी पानी क्या होता है, उछलता है। तो ऐसे हजरात के लिए एहतियाती बात यह है कि वो बैतुल खला में जाकर क्या करें, तहारत से फारिग हों। अगर आपका पैंट टाइट है या आप बैठ नहीं सकते या कोई वजह है जिसकी वजह से आपको खड़े रहना ज़रूरी है, तो फिर उस सूरत में आप बैतुल खला में जाकर तहारत से फारिग हों, वहाँ जो है ना फिर आपका वहाँ मसला आपकी हद तक महदूद रहेगा, दूसरे तो क्या होंगे उससे महफूज रहेंगे। तो बहरहाल तो बैठने की भी सहूलत हो जाएगी, आप कपड़ा पूरे तौर पर जिस्म से उतार कर बैठ सकेंगे, तहारत के छींटे आप पर नहीं उछलेंगे। तो ये चंद बातें नज़ाफ़त और तहारत के आदाब के हवाले से आप हजरात के सामने बतलाई गई। अब रहा मसाइल है, मसाइल में जो है ना आज मैंने जो है ना आम तौर पर जो हमारे पास जो मसाइल जो हम जो उलझन का भी शिकार हैं या जिसके बारे में लापरवाही का शिकार हैं, वो मसाइल का जिक्र मसाइल को मैंने उनवान बनाया है। सबसे पहला जो उनवान मेरा है, बच्चे का पेशाब पाक है या नापाक है। फिर दूसरा, बच्चे की खै पाक है या नापाक है। फिर तीसरा, वाशिंग मशीन में कपड़े धोने का मसला। तो ये जो है ना तीन बातें, इन तीन बातों के हवाले से जो है ना आज बात रखी जाएगी। देखिए, वाशिंग मशीन में कपड़े धोने का जो जहाँ तक मसला है, वो मसले की कुछ सूरतें हैं। सबसे पहली सूरत तो यह है कि अगर आपके कपड़े पूरे पाक हैं, वो ये वाशिंग मशीन की बात करने से पहले हाथ से धोने का जो मसला पहले मैं समझाऊंगा आपको, उसके बाद वाशिंग मशीन के जो है ना मसले को समझने में आपके लिए क्या होगी जो है ना वो होगी वजाहत, वो मदद मिलेगी। अगर आपके कपड़े को कोई कपड़ा हो, बदन हो,
या आपके कपड़े को मिसाल के तौर पर, कपड़े को अगर कोई गंदगी लगी हुई है, अगर वो गंदगी नज़र आ रही है, गंदगी नज़र आ रही है, तो जितनी दूर गंदगी लगी है उतनी दूर का हिस्सा धो लेना चाहिए, अच्छी तरह रगड़ कर धो लेना चाहिए। असल गंदगी चले जाती है तो काफ़ी है, धब्बा रह जाता है तो रह जाए, जैसे खून लग गया था, खून असल खून चला गया, नजासत चले गई, लेकिन धब्बा रह गया तो जो है ना वो कोई हर्ज की बात नहीं है। तो गंदगी दिखाई दे रही है तो आपको हाथ से अच्छी तरह रगड़ कर गंदगी को क्या कर लेना है, धो जो है ना लेना है, गंदगी को धो लेना है। अगर धब्बा नज़र आता है तो भी कोई हर्ज की बात नहीं। कितने मरतबा धोना है इसमें कैद नहीं है, जब तक गंदगी दूर ना हो जाए जब तक धोना है। एक मरतबा में चली जाती है गंदगी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दो मरतबा तीन मरतबा नहीं दस मरतबा भी अगर हो लगते हैं तो जब तक गंदगी दूर ना हो आपको धोना है, जबकि नजासत आपको नज़र गंदगी नज़र आ रही हो तो। दूसरी सूरत क्या है, गंदगी नज़र नहीं आ रही है, जैसे गंदगी लग गई सूख गई, नज़र धब्बा भी नज़र नहीं आ रहा, गंदगी भी नज़र नहीं आ रही, कहाँ है नज़र नहीं आ रही, तो वैसी सूरत में तमाम कपड़े को आपको क्या करना चाहिए, धोना चाहिए। कैसे धोना चाहिए, एक मरतबा अच्छी तरह कपड़े को कुपच कर रगड़ कर धोएं, धोकर क्या कर दें उसको पानी में अच्छी तरह जो है ना निचोड़ दें, इतना अपनी ताकत से, जो कपड़े धोने वाला है वो अपनी ताकत से इतना निचोड़े कि खतरे टपकना क्या हो जाए, बंद हो जाए। ये एक मरतबा हुआ। फिर दूसरी मरतबा दूसरा पानी ले और फिर उसमें पानी को अच्छी तरह खंगाल कर इतना निचोड़े कि जो है ना वो खतरे टपकना क्या हो जाए, बंद हो जाए। फिर तीसरी मरतबा नया पानी ले बकेट में, फिर उसमें कपड़े को डुबाए, डुबाकर इस कदर निचोड़े कि अच्छी तरह निचोड़ डुबाकर अच्छी तरह ये करे और इतना निचोड़े कि पानी के खतरे क्या हो जाए, बंद हो जाए। उसके बाद सूखने के लिए उसको डाल दें। ये उस वक्त है जबकि नजासत नज़र ना आती हो, तो उस वक्त तीन मरतबा धोना है, हर मरतबा इतना निचोड़ना है कि खतरे टपकना बंद हो जाए। अब बसा अवकात चीज़ ऐसी होती है कि जो निचोड़ नहीं सकते आप, जैसे हसीर है, धो रहे हैं आप हसीर पर, बच्चे पेशाब कर दिए, दिखाई नहीं दे रहा कहाँ है, अब हसीर धो रहे हैं, शतरंजियाँ हैं, शतरंजियाँ धो रहे हैं, वो निचोड़ तो नहीं सकते आप, तो ऐसी सूरत में जो चीज़ें निचोड़ नहीं सकता इंसान की ताकत से बाहर है तो उसको एक मरतबा धोकर जो है ना सूखने के लिए डाल दें। जब उसके खतरे टपकना बंद हो जाए, कच्ची रहे तो रहे लेकिन खतरे टपकना बंद हो जाए, तो फिर दोबारा उसको पानी में खंगालें और फिर डालें, फिर जब खतरे टपकना बंद हो जाए तो फिर सेबारा यानी तीसरी बार क्या करें उसको पानी में डालें और अच्छी तरह जो है ना उसको ये कर दें रगड़े और खतरे टपकने बंद होने तक जो है ना फिर उसको डाल दें। तो तीन मरतबा क्या करना है उसको पानी में डालना है और हर मरतबा खतरे टपकना बंद होने तक क्या करना है उसको रखना है और फिर दोबारा पानी में डालना है। एक मरतबा पानी में धोए, धोने के बाद डाल दिए, खतरे टपकना बंद हो गया, फिर दूसरी मरतबा धोए, फिर डाल दिए, फिर खतरे टपकना बंद हो गया, फिर तीसरी मरतबा धोए डाल दिए, फिर उसके बाद ख़त्म हो गया मसला। तो ये उस चीज़ के लिए है जिसको आप निचोड़ नहीं सकते, निचोड़ सकते हैं तो निचोड़ना काफ़ी है, निचोड़ कर फिर फौरन आप क्या कर सकते हैं दूसरे तीसरे पानी से क्या कर सकते हैं, धो सकते हैं। अब ये मसला आप समझ गए। उसके बाद जो है ना वाशिंग मशीन की तरफ आइए। वाशिंग मशीन में जो कपड़े आप जो है ना डालते हैं, तो वाशिंग मशीन में जो कपड़े आप डालते हैं या तो पूरे पाक कपड़े होंगे, अगर आप पूरे कपड़े आपके पाक हैं तो आप एक मरतबा फिरा कर भी निचोड़ दें तो काफ़ी है, आपके कपड़े पाक हैं, आप उस पर नमाज भी पढ़ सकते हैं, सब कर सकते हैं। नहीं, कपड़े जो है ना पूरे के पूरे नापाक हैं या आधे नापाक हैं आधे पाक है, ऐसा है, पूरे के पूरे नापाक हैं या आधे नापाक हैं या पाक हैं आधे पाक हैं, तो इसका तरीका क्या है मालूम है, नापाक अगर गंदगी दिखाई देती है तो पहले वो गंदगी को धोकर क्या करें, कपड़े क्या करें, वाशिंग मशीन में डाल दें। अगर गंदगी दिखाई नहीं देती या आपने भूल कर या लापरवाही से डाल दिया है पाक और नापाक कपड़ों को, या सिर्फ नापाक कपड़ों को पानी में क्या कर दिया है आपने डाल दिया है, तो उसको धोने का तरीका क्या है, तो उसको धोने का तरीका यह है कि एक मरतबा जब मशीन पानी ले लेती है अच्छी तरह वो क्या कर लेती है, फिराकर पानी को छोड़ देती है, कपड़ों को अच्छी तरह निचोड़ देती है, तो उसके बाद ऐसे सेट करें मशीन को कि एक पहली मरतबा के बाद वो तीन मरतबा हर मरतबा नया पानी ले और निचोड़े, हर मरतबा तीन मरतबा नया पानी ले और हर मरतबा क्या करे निचोड़े, इस तरह मशीन को क्या कीजिए सेट कीजिए, तो इस तरह क्या हो जाते हैं कपड़े पाक हो जाते हैं, पूरे नापाक हो तो भी पाक हो जाते हैं या जो है ना आधे नापाक और आधे पाक कपड़े मिले हुए हैं तो भी जो है ना पाक हो जाते हैं। ये कपड़े धोने का तरीका हुआ। अब जहाँ तक जो है ना जो माएँ होती हैं वो बच्चों को उनमें ख्याल, ये मैंने लोगों से सुना भी है और ये ख्याल पैदा हो रहा है कि जो है ना बच्चे का पेशाब, दूध पीने वाले बच्चे का पेशाब पाक है,
वो अगर लग जाए तो कुछ भी नहीं होता, ये गलत फहमी है। जो बच्चा गिज़ा खाता है उसका पेशाब तो नापाक है, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। दूध पीने वाले बच्चे का पेशाब भी नापाक है। हाँ, थोड़ा सा फ़र्क ये है, बड़े बच्चे में खाना खाने वाले बच्चे या मर्द आदमी और दूध पीने वाले बच्चे के पेशाब में फ़र्क सिर्फ इतना है कि धोने में थोड़ी सी रियायत है। बड़े आदमी को जितना रगड़ रगड़ कर धोते हैं बड़े आदमी के, या खाना खाने वाले बच्चे के पेशाब को जितना रगड़ कर धोते हैं, दूध पीने वाले बच्चे के पेशाब को उतना ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, मगर धोना तो हर एक के लिए है। तो अगर माँ बच्चे को दूध पिला रही थी या गोद में ली थी या वालिद साहब लिए थे या कोई भी लिए थे, बच्चा दूध पीने वाला है, खाना भी नहीं खा रहा है, तो अगर वो पेशाब कर दे तो वो कपड़े को लग जहाँ पेशाब लगा है, जिस्म के जिस हिस्से को पेशाब लगा है उतना धो लेना ज़रूरी है। पानी नहाना ज़रूरी नहीं है, उतना हिस्सा पानी नहा लेते तो नहा लीजिए, आपका मसला नहीं है, लेकिन उतना धो लेने से भी काम चल जाता है। कि जहाँ पर पेशाब लगा है, कपड़े को लगा है तो कपड़ा बदल दीजिए या धो दीजिए उतनी दूर, जिस्म को लगा है तो जिस्म धो लीजिए, काफ़ी है, मगर धोना ज़रूरी है। अब बच्चा जो खय करता है, तो बहरहाल ये बात तय हो गई कि बच्चे का पेशाब दूध पीने वाला भी है तो नापाक नहीं है, बल्कि वो भी लग जाए तो धोना है। अब खय का जहाँ तक मामला है, तो खय जो है ना, बच्चे तीन तरह से हमें खय नज़र आती है। एक तो ये कि बच्चा दूध पी रहा था, मुंह में दूध लिया, अभी निंगला नहीं, वो वैसे ही बाहर लग निकाल दिया, जिसको हम कुल्ली करना कहते हैं, दूध की कुल्ली जिसको कहते हैं, यानी अभी हलक से नीचे नहीं गया दूध, दूध मुंह में ही है, वो क्या कर दिया, दूध मुंह से क्या कर दिया, बाहर फेंक दिया। तो ये खय का हुक्म नहीं रखती, ये पाक है, खय का हुक्म नहीं रखती, ये पाक है। अगर नहीं दूध पी लिया था उसके बाद निकाला है, पेट में जाने के बाद जो है ना दूध क्या किया है, निकाला है, तो फिर वहाँ देखा जाएगा कि दूध वो खय थोड़ी है या ज़्यादा है। थोड़ी अगर खय है तो वो पाक है, धो लेना बेहतर है, नहीं भी धो लिए नमाज़ पढ़ लिए तो नमाज़ हो जाती है। थोड़ी अगर खय है, नहीं खय ज़्यादा मकदार में है, मुंह भरकर जिसको आप अंदाज़ा, आपके अंदाजे से वो एक मुंह भरकर खय है, ज़्यादा बड़ी मकदार में है, तो वो खय नापाक है, उसका धोना ज़रूरी है, उसको उसी हालत में रखकर आप नमाज़ नहीं पढ़ सकते। इसमें बारीकियाँ और तफसीलात बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैं आपको मोटे मोटे और एहतियाती जो बातें थी वो आपके सामने, मोहताज जो सूरतें थी आपके सामने मैं क्या है मैंने रख दी है। तो अलगर्ज अजीज़ान मोहतरम, ये चंद बातें थी मसाइल के हवाले से। अब रहा अनवार अहमदी के हवाले से जो बातें आपके सामने बतलाई गई थी कि पीछे जो है ना काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को का जो है ना कि नातिया अशार पढ़ने का, इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सरकार की बारगाह में हरम शरीफ में नातिया जो है ना अशार की नातिया अशार पढ़े थे, काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी जो है ना नातिया अशार पढ़े थे, और जो है ना सरकार ने उनको क्या की थी, एक चादर बतौरे तो इनाम के दी थी, और फिर नाबिगा जादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी जो है ना क्या की थी, अशार पढ़े थे, और सरकार ने उनके लिए दुआ दी थी कि अल्लाह तुम्हारे मुँह की मुहर यानी चौकड़ा सलामत रखे, तुम्हारे चेहरे की खूबसूरती सलामत रखे। एक मरतबा हज़रत अब्बास जो सरकार रज़ी के चचा है, अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सरकार की बारगाह में जो है ना इजाज़त तलब की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो है ना मैं आपकी शान में कुछ मदहिया नातिया अशार कहना चाहता हूँ। तो सरकार ने फरमाया कि जो है ना पढ़ो, अल्लाह तुम्हारे मुंह की मुहर को चौकड़े को सलामत रखे, चेहरे की खूबसूरती को सलामत रखे। तो जो है ना अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो है ना क्या की, अशार पढ़ना शुरू किए, तो वो अशार का मफहूम ये था कि या रसूल अल्लाह आप उस वक्त भी मौजूद थे जब आदम व हव्वा अलैहिमस्सलाम जन्नत के दरख्तों के पत्ते अपने जिस्म पर लपेट रहे थे, यानी वतफ़िका यक्सिफ़ानी अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नत, कुरान में जिसका जिक्र है। आदम अलैहिस्सलाम को एक दरख्त से खाने से मना किया गया था, तो आदम अलैहिस्सलाम ने सहवन भूल कर जानबूझ कर नहीं, क्योंकि अल्लाह के नबी से जानबूझ कर खिलाफ अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी का तसव्वुर भी नहीं किया, आपको पहचानने में थोड़ा सा भूल हो गई कि कौन सा दरख्त है, तो आपने खा लिया तो जन्नत के कपड़े दोनों से उतर गए, तो आप अपनी सतर को छुपाने के लिए क्या करने लगे, जन्नत के पत्तों को क्या करने लगे, ढांकने लगे, अपने जिस्म को जन्नत के पत्तों से ढांकने लगे। तो उस वक्त भी सरकार मौजूद थे। फिर उसके बाद फरमाते हैं या रसूल अल्लाह आप ज़मीन, आप नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में जो है ना, जब नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफ़ान नूह में घिर गई थी तो वो जो है ना आप उसमें मौजूद थे, फिर कश्ती कैसे डूबती थी, आप उसमें मौजूद थे नुतफे की शक्ल में, फिर कश्ती कैसे डूबती थी।
फिर जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो आप नुतफे की शक्ल में उनकी पीठ में मौजूद थे, इब्राहिम को आग कैसे जला सकती थी। फिर उसके बाद ये सफ़र तय करते हुए, आलम अरवाह का सफ़र तय करते हुए जब दुनिया में आप तशरीफ़ लाए तो कायनात आपके नूर से मुनव्वर हो गई और हमने आपके नूर से हिदायत पाई। तो ये अशआर जो है ना थे हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के, जिन्होंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो है ना कहे। तो एक सवाल ये पैदा होता है हमारे पास, ये मेरी बात है, बानी जामेरा ने लिखा, बानी जामेरा ने जो ये सवाल, सरकार पीछे अहादीस में आपने सुना होगा कि सरकार नातिया अशार सुनकर, सुनने को अपने नातिया अशार को सुनने को पसंद करते थे, दुआ भी देते थे, किसी को चादर अता फरमाई, किसी को दुआ दी, फलां फलां फलां, ये क्यों था, ये क्यों था? ये इसलिए था, आइए बानी जामिया उसके ताल्लुक से रिवायतें बयान फरमाते हैं। बानी जामिया जो है ना रिवायत, एक रिवायत तो ये बयान फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, फ़ाउहल्लाहु इला ईसा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईसा अलैहि सलाम की तरफ वही की और ये फरमाया कि आमिन बी मुहम्मदिन वमुर उम्मता का आमनू बी मुहम्मदिन औ कमा खाल, कि जो है ना आप अपनी उम्मत को, आप सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप भी ईमान लाइए और अपनी उम्मत को भी हुक्म दीजिए कि वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या करें, ईमान लाएं। अगर जो है ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो ना मैं जन्नत को पैदा करता ना मैं दोजख को पैदा करता, और जब मेरा अर्श पानी पर था, अभी आसमान और ज़मीन की पैदाइश नहीं हुई थी, तो मेरा अर्श पानी पर था तो एक मर्तबा मेरा अर्श हरकत करने लगा तो उस पर मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिख दिया तो फसकना, वो हरकत करना बंद कर दिया और खामोश हो गया। एक रिवायत ये है। दूसरी रिवायत जो हदीस की अरबी अल्फाज के साथ जो है ना बानी जामिया ने जो लिखी है हवाले के साथ, मैं आपको इससे पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, मैं अरबी इबारत और हवाला इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा हो जाएगी देर और आपको उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, जो अहले इल्म ज़ौक़ रखते हैं वो अनवार अहमदी में जाएँ सब कुछ मिल जाएगा आपको। और दूसरी रिवायत जो है ना ये बयान की कि अब जो है ना ये मवाहिबुल लदुनिया के हवाले से बयान की कि जिब्रील अमीन एक मरतबा सरकार की बारगाह में आकर अर्ज़ किए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैंने इब्राहिम को अपना खलील और दोस्त बनाया है तो क्या हुआ, मैंने तो आपको अपना हबीब बनाया है, मैंने तो आपको अपना हबीब बनाया है और हबीब का मर्तबा खलील से ज़्यादा है। उसकी तशरीह क्या है वो आपको मैं बताता चलूँ, कभी किसी मौके पर बताऊँगा। इब्राहिम को मैंने अपना खलील और दोस्त बनाया है तो आपको अपना हबीब बनाया है, महबूब बनाया है। अगर आप ना होते तो लौला का लमा खलकतु दुनिया, अगर आप ना होते तो मैं दुनिया ही को पैदा ना करता। यही जिब्राइल सरकार की बारगाह में आकर अल्लाह का पैगाम सुनाते हुए कहते हैं कि ऐ महबूब, अगर आप ना होते तो मैं दुनिया को पैदा ना करता, मैंने दुनिया को इसलिए पैदा किया ताकि उनको बतलाऊं कि आपकी बुजुर्गी और आपका मुकाम क्या है, ताकि मैं आपको बतलाऊं कि आपकी बुजुर्गी और आपका मुकाम क्या है, ये बतलाने के लिए मैंने जो है ना दुनिया को पैदा किया। तो अजीजान मोहतरम, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा करने के जहां मुख्तलिफ मकासिद हैं कि तालीम उम्मत को देना है, उम्मत की तरबियत करना है और उम्मत आपकी इत्तेबा और पैरवी करे, ये आपका मकसद है, वहीं पर अहम और बुनियादी मकसद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने का ये है कि दुनिया को आपकी शराफत और बुजुर्गी और आपका मुकाम बताना मकसूद है। दुनिया को आपका मुकाम बताना क्या है मालूम है, मकसूद है। इन अहादीस को रखने के बाद बानी जामे निज़ामिया इस पर तबसरा करते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह ने जब दुनिया को सरकार का मुकाम और मर्तबा और आपकी बुजुर्गी बताने के लिए पैदा किया है तो दुनिया का काम भी यह है कि सरकार की बुजुर्गी बयान करे, सरकार की अजमत बयान करे, सरकार की जो है ना शान बयान करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इससे खुश होता है क्योंकि जिसने दुनिया को पैदा ही इसलिए किया कि वो सरकार की अजमत को जाने पहचाने, मुकाम मुस्तफ़ा को पहचाने, जब इसीलिए दुनिया को पैदा किया तो दुनिया का काम यह है कि सरकार की इज्जत व एहतराम करे, सरकार की बुजुर्गी बयान करे और सरकार का जो है ना मुकाम मर्तबा और आपकी नात बयान करे। ये दुनिया का, दुनिया वालों का काम है।
दुनिया दुनिया वालों का जो है ना काम है। जैसे मिसाल के तौर पर मैं एक मिसाल समझाता चलूँ, एक आलिम है, आलिम की जिम्मेदारी यह है कि वह कौम को अल्लाह के अहकाम से बाखबर करे। तो कौम का काम क्या है? सुन के टाइम पास करके चले जाना नहीं है, बल्कि वो आलिम ने जो अल्लाह के अहकाम बतलाए हैं उस पर अमल करे। तो आलिम का काम बताना है, कौम का काम अमल करना है। तो इसी तरह अल्लाह ने दुनिया को सरकार की अजमत बयान करने के लिए पैदा किया है, और दुनिया को इसलिए पैदा किया है कि सरकार की अजमत और बुजुर्गी का इजहार करे। तो दुनिया का काम यह है कि वो सरकार की अजमत और बुजुर्गी को क्या करे, बयान करे। तो सरकार, जब भी सरकार से नातिया अशआर पढ़ने की इजाजत तलब की गई तो सरकार ने नऊज़बिल्ला सुम्मा नऊज़बिल्ला अपनी शान के लिए, अपनी जो है ना बड़ाई के लिए नात कहने की इजाजत नहीं दी, बल्कि इसलिए इजाजत दी गई तेरी जिम्मेदारी है नात पढ़ना है। लिहाजा तू अपनी जिम्मेदारी को समझ रहा है तो लिहाजा अल्लाह तुझे अपनी जिम्मेदारी के समझने पर जो है ना तेरी मुंह की मुहर को सलामत रखे, तुझे जो है ना तेरी जिंदगी में खैर बरकत अता फरमा। ये दुआ अपनी तारीफ करने पर नहीं थी, मकसद को पहचानने पर थी। तो अजीजान मोहतरम, तो ये सरकार की तारीफ, सरकार की अजमत और बुजुर्गी को बताने के लिए जो है ना किया है। तो मुख्तलिफ मकासिद हैं, तालीम भी सरकार को भेजने का मकसद है, तरबियत भी सरकार को भेजने का मकसद है, और बुजुर्गी बताने के लिए भी सरकार को भेजने का मकसद है। लेकिन सबसे अव्वल मकसद ताज़ीम और बुजुर्गी को सरकार की पहचाने, उसके बाद तालीम भी लें तरबियत भी लेंगे तो फ़ायदा होगा। चूँकि जब तक उस्ताद की अजमत और बुजुर्गी दिल में ना हो तो उस्ताद की तालीम भी फ़ायदा नहीं देगी, तरबियत भी फ़ायदा नहीं देगी। तो अलगर्ज़ अज़ीज़ आने मोहतरम, ये जो चंद बातें थी आज मुख्तसर तौर पर मैंने जो है बानी जामिया जो है अलैहि रहमत व रिज़वान की अनवार अहमदी के हवाले से मैंने बातें की है। इंशाअल्लाह फिर दीगर बातें आगे बयान जो है ना की जाएंगी, ये तसलसल जारी रखा जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि परवरदिगार आलम हमें हक़ कहने, हक़ सुनने और हक़ पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस गुफ्तगू के में जो है ना अगर कोई गलती या कोताही हो तो मौला अपने फ़ज़्ल व करम से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से उसको माफ़ फरमा, और जो है ना अपने दामन रहम व करम में उसको जगह अता फरमा। अल्लाह इज़्ज़त व आफ़ियत की ज़िंदगी दे और ईमान पर हमारा ख़ातिमा फरमा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़दमों में हमारा हश्र फरमा। आपकी शफ़ात उज़्मा से हमको बहरावर फरमा। आपके दस्ते मुबारक से जामे कौसर पीना नसीब फरमा। जन्नत में आपकी ग़ुलामी मईत और रिफाक़त नसीब फरमा। सल्लल्लाहु ताला वसल्लम अला खैर खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अलहम्दुलिल्लाह।